मथुरा वृंदावन में भारी बारिश के बाद बाढ़ ने विकराल रूप लिया। शहर के कई निचले इलाके पूरी तरह जलमग्न हो गए। घरों और मंदिरों के आसपास पानी भरने से आम लोगों की परेशानी बढ़ी। प्रशासन ने राहत और बचाव कार्य तेज कर दिया। प्रभावित इलाकों से लोगों को सुरक्षित स्थानों पर पहुंचाया जा रहा है। मौसम विभाग ने अगले 24 घंटे में और बारिश की चेतावनी जारी की, जिससे हालात और बिगड़ सकते हैं।